बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 2008 मॉडल GLI न्यू शेप में ये हम आपको दिखा रहे हैं। और ये सिर्फ ये जो लेफ़्ट वाले दो डोर हैं इनमें हल्की सी टचिंग है, इसके अलावा टोटल ओरिजिनल गाड़ी है ये। और ये फैमिली यूज़ गाड़ी है, बिल्कुल साफ़ सुथरी गाड़ी, इस्लामाबाद रजिस्टर्ड। अंदर से देखें, बहुत ही खूबसूरत सीट पोशिश और मैनुअल ट्रांसमिशन में, जैसा कि आपको पता है। टायरों की कंडीशन 80 से 90% तक है। और इस गाड़ी की जो लोकेशन है वो डेरा इस्माइल ख़ान बाबे डेरा गेट के सामने अल सैद मदीना मोटर, ये हमारा एड्रेस और व्हाट्सएप नंबर, आप इस पर रब्ता कर सकते हैं। इस गाड़ी की जो डिमांड है वो 24 लाख है। ये फाइनल प्राइस नहीं है, निगोशिएबल है। अल्लाह हाफ़िज़।